भारत में आधे अधूरे आपको फ्लाईओवर देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। यहाँ पे फ्लाईओवर बन रहा है, देख सकते हैं। ट्रकें जो है सामने इधर से भी आ रहा है। और अपने भारतीय लोगों को तो जानते हैं दोस्तों, जिनको पेशेंस नाम का कोई चीज़ नहीं होता है, जिनको जल्दी जाना ही है। देखिए दोस्तों, वहाँ पे ट्रक इधर क्रॉस हो रहा है, ये पिकअप वाला देखो, ये भी जाने के लिए मरा जा रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये देखिए। और जय एक ट्रक यहाँ पे खड़ा है दोस्तों, उसको भी जाने नहीं दे रहा है, आगे थोड़ा सा फिर बढ़ाया है यहाँ पे, ये देखिए। ठीक है। तो मतलब दोस्तों लोगों को इतनी जल्दी है, और दोस्तों इतना ऐसा फ्लाईओवर बना है दोस्तों। देखिए यहाँ से भी गाड़ियाँ आती हैं, यहाँ से भी आती है, यहाँ से भी आती है, यहाँ से भी आती है। यहाँ की गाड़ियाँ इधर जाती हैं, यहाँ की गाड़ियाँ इधर जाती हैं। यहाँ से कोई इधर, कोई यहाँ से कोई इधर, और यहाँ से तो आमने सामने से दोनों आता ही है दोस्तों। दोस्तों ये कितना खतरनाक है, अभी बन कंप्लीट नहीं हुआ है।